देखिए आज हम बना रहे हैं मसाला गोश्त, लखनऊ का मसाला गोश्त। इसमें हम ये डालेंगे, गोश्त ले लिए हमने, आधा किलो गोश्त है। इसमें हम डालेंगे 2 तेज पत्ता, 1 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, 1 लकड़ी, 3-4 लौंग, थोड़ी सी जावित्री के टुकड़े, 1 चम्मच जीरा, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च। और इसमें डालेंगे हम 4 बड़ी इस टाइप की 4 प्याज है। इसको हमने छील के धो लिया है। इसमें डालेंगे हम काट के। ये 3 टमाटर है इस टाइप से, इसको भी इसी में काट के डाल देंगे हम। अभी हम अदरक लहसुन डालेंगे। 1 चम्मच अदरक लहसुन तेल डाल देंगे, 4 चम्मच तेल डाल देंगे। गिलास इसमें पानी डाल देंगे, गिलास पानी। हम इसको चला और गलने के लिए रख देंगे। बाकी के मसाले हम बाद में डालेंगे। इसमें हम 8 सीटी लगा लेंगे ताकि हमारा गोश्त जो है खूब अच्छी तरीके से गल जाए। ये देखिए नमक भी डाल देंगे इसमें हम, अपने हिसाब से डालिए, स्वाद के हिसाब से। लोग गोश्त है चला के ताकि नमक हमारे मिल जाए। ये हमने 8 सीटी लगा लिए, गोश्त हमारा गल गया है। ये देखिए तो अच्छी प्याज भी हमारी पूरी गल गई है, कितना सुंदर दिख रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी हरी मिर्च, 10-12 हरी मिर्च है, लाल और हरी और पीली। इसको डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पिसा गरम मसाला, थोड़ा सा 1 चम्मच गरम मसाला, प्याज में चढ़ा देंगे। 2 मिनट के लिए हम भून लेंगे। हमारा ये गोश्त बन के तैयार हो गया है। 2 प्याजा गोश्त बन के तैयार हो गया है। इस स्टाइल में हमारा 2 प्याजा गोश्त बन के तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको हमारी रेसिपी